Guys, what's up? Today I'll teach you how to tame your parrot. So this is my cutie Mittu, and before half an hour he was very ill, and today now I'll make him learn how to say Mittu because he just know to chirp kee kee kee, which is obviously very beautiful. But I want him to be a talking parrot. So let's start without wasting my time. And please वॉच द वीडियो till एंड. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल कॉल हिम. इंग्लिश में ना सिखाएं, हिंदी में सिखाएं. पहले आप हिंदी सिखाएं, मातृभाषा. ओके. अले मेरा बेबी. देखिए, आप अपने बेबी को कपड़ा दीजिए. पहले कटवाइए कपड़ा, क्योंकि आपका बेबी को पहले चूहा बनाना पड़ेगा. उसके बाद करना यूँ होगा कि कैमरा लीजिए और खूब सारा फ़ोटो खींच लीजिए और फिर से दीजिए कपड़ा. देखिए, मैंने कपड़ा डाल दिया है, अभी तक ये आया नहीं है. मेरे मेहंदी वाले हाथ को देख के माशाल्लाह ज़रूर बोलिए. देखिए मेटू किस तरह से घूर रहा है, कुछ दुनियादारी सीख रहा है.